तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जैसे कि हमने आपको इस बाइक का लास्ट वीडियो दिखाया था हेरोसंग GTR का 250। तो इस बाइक का हमने आपको एग्जॉस्ट नोट नहीं सुनाया था, तो अब आ रही है इस बाइक के एग्जॉस्ट नोट सुनाने की। हमने आपको लास्ट वीडियो में इस बाइक की सिनेमैटिक शॉट दिखाई, बाइक की डिटेल बताई थी, एग्जॉस्ट नोट रह गया था। हाँ, अब हम आपको इस बाइक का एग्जॉस्ट नोट सुनाते हैं, तो इस बाइक का एग्जॉस्ट नोट इंजॉय कीजिए। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, बाइक 5334 किलोमीटर बाइक चली हुई है। ये ऑल ओरिजिनल चली हुई है, कोई भी मीटर टैम्परिंग नहीं है, कोई भी डिफ़ॉल्ट नहीं है बाइक में। आप कहीं पे भी चेक करा सकते हैं। एंड इसका ये जो देख रहे हैं आप, इसकी नीडल ये पूरी यहाँ तक जाती है अगर आप इसको हाई रेट में चलाते हैं। तो बाइक आपको कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ इसका एग्जॉस्ट नोट आपने एंजॉय किया होगा, वो भी हमें कमेंट करके बताएं। एंड नेक्स्ट कौन सी बाइक का वीडियो आप देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलता है ऐसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ, राइड हार्ड, राइड सेफ। थैंक यू।